حساب آپ سے شروع ہونا چاہیے۔ پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، میں اسد اللہ خان ہوں۔ پاناما لیکس کا معاملہ عدالت میں جا پہنچا ہے، جواب مانگے گئے ہیں وزیراعظم اور ان کی فیملی سے، ان کے بچوں سے۔ وزیراعظم نے اپنا جواب داخل کر دیا ہے، کیپٹن صفدر نے بھی داخل کر دیا ہے، باقی بچوں نے اپنا جواب ابھی داخل نہیں کروایا، اور عدالت کی جانب سے خفگی کا اظہار بھی کیا گیا کہ جواب داخل کیوں نہیں کرایا گیا، اور پھر مہلت دے دی گئی پیر تک کے لیے تاکہ باقی لوگ اپنا جواب داخل کرا دیں۔ جو جواب وزیراعظم صاحب کی جانب سے جمع کروایا گیا ہے عدالت میں، اس میں جو موقف اختیار کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ میں بیرون ملک فلیٹس اور دیگر جو بتائی گئی جائیدادیں ہیں اس کا مالک نہیں ہوں، اور جو بچے ہیں وہ بھی میرے زیر کفالت نہیں ہیں، پاناما میں میرا نام بھی نہیں ہے۔ وزیراعظم کی جانب سے جو مختصر جواب داخل کروایا گیا اس کا خلاصہ یہ ہے۔ ساتھ ہی ساتھ کیپٹن صفدر کی جانب سے آج جو جواب داخل کرایا گیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جناب عمران خان نے میرے خلاف جھوٹا مقدمہ بنایا ہے، اس کو خارج کیا جائے۔ مریم نواز باقاعدگی سے ٹیکس دیتی ہیں اور ان کی کوئی آف شور کمپنی نہیں ہے۔ ساتھ ہی ساتھ پی ٹی آئی نے جو اپنے ٹی او آر جمع کروائے ہیں اس کی بھی تفصیلات آپ اپنی اسکرین پر اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے اپنے ٹی او آرز میں کیا موقف اختیار کیا ہے، اور کہا گیا ہے کن چیزوں کے حوالے سے جواب طلب کرنے کے لیے عدالت سے صدا کی گئی ہے کہ وزیراعظم اور ان کی فیملی سے یہ چند سوالات ہیں جن کا جواب مانگا جانا چاہیے۔ پروگرام میں ہم اسی حوالے سے تفصیل سے بات کریں گے کہ اب کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں تمام پولیٹیکل پارٹیز کی، معاملہ کتنے عرصے میں ان کو لگتا ہے کہ سمٹتا ہوا دکھائی دیتا ہے، کمیشن اب بننے جا رہا ہے، یہ کمیشن کس طرح سے کام کرے گا، کس طرح سے پروسیڈنگز ہوں گی، اور اس کے نتائج جو پھر نکلیں گے کیا وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو قابل قبول ہوں گے۔ لیکن اس سے پہلے کہ میں پروگرام کا اس موضوع پر ہم آغاز کریں، ایک چیز کا ہم ضرور ذکر کرنا چاہیں گے۔ ہم ابھی کچھ دنوں پہلے جب بنی گالا سے پروگرام کر رہے تھے تو بنی گالا میں پرویز خٹک صاحب کا انٹرویو کرتے ہوئے انہوں نے پاکستان عوامی تحریک کے حوالے سے کچھ الفاظ کہے، جس پر پاکستان عوامی تحریک کا شدید رد عمل سامنے آیا اور پی ٹی آئی سے شکووں کا اظہار کیا گیا۔ اب میں آپ کو ذرا سب سے پہلے دکھانا چاہتا ہوں کہ پرویز خٹک صاحب نے کیا کہا تھا ہمارے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے، پھر میں مہمانوں کا تعارف بھی کرواتا ہوں اور گفتگو کا آغاز بھی کرتا ہوں۔ کوئی قادری کی پارٹی نہیں ہے کہ قتل عام کر دیں، ہمیں حساب لینا آتا ہے۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ قادری کی پارٹی نہیں ہے جو حساب نہ لے سکے، آپ کو حساب لینا آتا ہے؟ سر آپ کے بھی تو کچھ لوگ پچھلے دھرنے میں کچھ شہید ہو گئے تھے، کیسے حساب لے تو نہیں پا رہے آپ؟ ہمارا کوئی شہید نہیں ہوا۔ دیکھیں ایک بات ہمیشہ یہ پھر بات پنجابی، ہم پٹھان لوگ ہیں، ہم بدلہ لیتے ہیں، چاہے 10 سال بعد لیں، 20 سال بعد لیں، بدلہ ضرور لیتے ہیں۔ ہم بدلہ لیتے ہیں، ہمیں بدلہ لینا آتا ہے، یہ طاہر القادری کی پارٹی نہیں ہے کہ جو اپنے قتلوں کا حساب نہ لے سکیں۔ یہ جب پرویز خٹک کی جانب سے کہا گیا تو ظاہر ہے پیٹ کی جانب سے اس کا شدید رد عمل سامنے آیا۔ خرم نواز گنڈرپور صاحب تشریف رکھتے ہیں، پاکستان عوامی تحریک کے رہنما، بہت شکریہ خرم صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اعجاز چودھری صاحب تشریف رکھتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، شعیب صاحب آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ قمر زمان قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہوں گے کچھ ہی دیر میں۔ میں خرم صاحب ذرا چاہوں گا کہ اصل معاملہ تو ہمارا کچھ اور ہے لیکن اس پر آپ کا موقف جان لوں، اور ظاہرہ پی ٹی آئی کا بھی، اور میں اعجاز چودھری صاحب سے آغاز کرتا ہوں۔ چودھری صاحب آپ کو لگتا ہے کہ یہ غیر ضروری طور پر کہا گیا پرویز خٹک صاحب کی جانب سے، اور صرف پرویز خٹک نے ہی نہیں بلکہ پی ٹی آئی کے مختلف رہنماؤں کی جانب سے مختلف مواقع پر جو گفتگو کی گئی عوامی تحریک کے حوالے سے، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کی جانی چاہیے تھی؟ نہیں، بالکل نہیں، اور میرا یہ بالکل آن ریکارڈ موقف ہے جو پی ٹی آئی بھی جانتی ہے، میری اپنی پارٹی اور پیٹ بھی جانتی ہے۔ میں مسجد میں کھڑے ہو کے کہہ آیا تھا، مسجد میں، کہ یہ جو یہاں پر قتل عام ہوا ہے یہ صرف پیٹ کی ذمہ داری نہیں ہے، میں بحیثیت پاکستانی اور انسان اسے اپنی ذمہ داری بھی سمجھتا ہوں، اور میں پوری ذمہ داری اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں، کوئی لمحہ ایسا نہیں ہوگا۔ میں بہت زیادہ جذباتی ہوں اس بات کے اوپر کہ انصاف اس ملک کے اندر ناپید ہے، یعنی بے گناہ لوگوں کو مارا، عورتوں کو مارا، 100 لوگوں کو گولیاں ماری۔ میں میرا یہ کلیم ہے گنڈاپور صاحب اپنی، تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں کہا جانا چاہیے تھا تو پھر آپ یہ نہیں سمجھتے کہ پی ٹی آئی کی قیادت کی طرف سے اس پر معذرت کے آ جاتے؟ تو میں تو خیر جی کبھی معذرت کرتے ہوئے بھی دیر نہیں کرتا، اور میرا خیال ہے کہ خٹک صاحب نے بس میرا خیال ہے ایسے ہی کچھ کہہ دیا۔ صرف خٹک صاحب ہی نہیں، شیریں مزاری صاحبہ کی ٹویٹ، عمران صاحب خان صاحب کی سٹیٹمنٹ، دلہن والی بات، پھر وہ رشتے والی بات، یہ ایک تواتر سے ہو رہی ہے نا پی ٹی آئی کی طرف سے۔ دیکھیں میں آپ سے عرض کرتا ہوں، عمران خان صاحب والی بات جو ہے اس کا تو ذکر نہیں کیا جانا چاہیے، جب انہوں نے یعنی خود ڈاکٹر
तो प्रोफेसर ताहिर अल कादरी साहब से फ़ोन करके सारी बात कर ली और उन्होंने कहा कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा था वो ये बात कर रहे थे, तो उसका तो जिक्र ना करें। बाकी देखें, मैं मेरे और गंडापुर साहब के दरमियान बहुत से नज़री, बहुत से सियासी, बहुत से वाक़ियाती इख्तलाफात हो सकते हैं और हमें अपने अपने इख्तलाफात के साथ ज़िंदा रहना है और एक दूसरे से बातचीत करना है या नहीं करना है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अख्लाक का जो दायरा है उसे बिल्कुल कभी क्रॉस नहीं करना चाहिए। मैंने तो आज तक देखें, मेरा सबसे बड़ा हदफ इस मुल्क के अंदर करप्शन है। मैं नून लीग को जब हदफ बनाता हूँ ना, तो उनमें यानी कोई 5-7-10 ऐसे लोग हैं जो मेरे साथ पले बड़े हैं, मुझे अजीब लगता है। लेकिन मैं सिर्फ करप्शन की वजह से उन्हें हदफ बनाता हूँ और मेरा कोई जाती किसी के साथ झगड़ा नहीं है। चुनाचे मैं ये समझता हूँ कि यानी मैं अपने सारे साथियों के जानिब से जिन्होंने दिल आज़ारी की है, मैं खुद मान सही है। लेकिन गंडापुर साहब, आपने इस वाक़े के बाद जब हमारे प्रोग्राम में परवेज़ खट्टक साहब ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए जो हमने सुनवाए भी, तो आपने क्या पीटीआई की क़यादत से एहतजाज करने की कोशिश की, अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया, या सिर्फ ट्विटर की हद तक आपकी पार्टी के लोगों ने इस पर एहतजाज किया? मेरी आदत हमेशा से रही है, मेरा ख्याल है अगर अखलाकियात का दर्स इस मुल्क में कोई दे सकता है तो डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी है, जिसकी ज़िंदगी पिछले 35-40 साल से तो बिल्कुल एक सफ़ेद शीशे की तरह सारी दुनिया के सामने है। मैं जो बात समझता हूँ, मेरा जो फ़र्ज था, मैंने श्री मज़ारी साहिबा की ट्वीट पे, आरिफ अलवी साहब की स्टेटमेंट पे और खटक साहब की स्टेटमेंट पे, तीनों पे मैंने जहांगीर तरीन साहब को और ओन चौधरी साहब को ख़ुद फ़ोन करके गुजारिश की कि ये चीज़ें रिलेशनशिप को आगे ले जाने में हेल्पफुल नहीं है। ठीक, अब मसला उस पर जवाब दिया गया वहाँ से? कोई जवाब नहीं दी, कोई जवाब नहीं दिया गया। हाँ अच्छा, अब अर्ज ये है कि मतलब एक तरह से फिर अप्रिशिएट किया गया इन लोगों की स्टेटमेंट। चले जो भी कहें, मैं जो जिस तरफ जा रहा हूँ, हम जिस बड़े हदफ के लिए चल रहे हैं, जो हमारे मॉडल टाउन के कातिल हैं और जो पैनामा लीक्स के चोर हैं, उनमें मैं ज़ातियात को उतनी अहमियत नहीं देता और समझता हूँ कि अब भी जब भी खटक साहब से मेरा आमना सामना होगा, मैं ज़रूर उनसे पठानों में जहाँ उन्होंने अपनी पठान होने का दावा किया या पठान हैं वो, तो मैं भी उनके बराबर ही हूँ। दूसरी बात, गैरत किसी खाली पठानों की जायदाद नहीं है, गैरत सिर्फ पठानों की जायदाद नहीं है, गैरत हर उस आदमी की जायदाद है जो आदमी गैरतमंदी की जिंदगी गुजारता है। मैं समझता हूं कि कुछ लोगों के एटीट्यूड्स की वजह से इस रिलेशनशिप को हार्म हुआ है। वी मस्ट रिपेयर दैट रिलेशनशिप एंड फॉर दैट द लीडरशिप ऑफ पीटीआई हैज टू टेक स्टेप्स। पहला आदमी जिसने मॉडल टाउन के खिलाफ आवाज उठाई वो मियां महमूद और रशीद था, और जिंदगी भर मैं उसका एहसान नहीं चुका सकता। तो देखें, आई टॉक फैक्चुअली, ठीक, वेयर समथिंग इज राइट आई विल से दिस इज राइट, वेयर समथिंग इज रॉन्ग दैट आई विल से दैट इज रॉन्ग। जो खटक साहब ने कहा, जो श्री साहब ने कहा, ये गलत बातें थी और उनको उन पे अपोलोजाइज करना पड़ेगा। अब ताहिर अल कादरी साहब भी तो कह रहे हैं कि तहरीक एहतसाब खत्म हो गई है, तहरीक कसास जो है वो जिंदा है, वो चल रही है। वो एक और एस्पेक्ट है, वो आपका मेन, हां वो आपका, फिर उन्होंने कहा कि ये मामला मुझे जनाजा नजर आ रहा है पनामा, वो आपका मेन सब्जेक्ट है। चलिए एक एक मुफ्त सर ब्रेक ले लेते हैं, फिर हम बाजाबता तौर पर बाकायदा तौर पर अपने मौजू की तरफ आ जाते हैं कि पनामा का जो मामला है वो अब अदालतों में चला गया है, जवाब दाखिल कराए गए हैं हुकूमत के हवाले से। पीटीआई का कहना यह है और कुछ और लोगों का भी कि इसको लिंगर ऑन करने के लिए या डिले करने के लिए टैक्टिक्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जो जवाब दाखिल नहीं करवाया जा रहा, बहुत सारे हवाले हैं इसके, बहुत सारी चीजें हैं जो हम एक ब्रेक के बाद डिस्कस करते हैं, हमारे साथ रहिए। मियां साहब, मैं ये इल्जाम नहीं लगा रहा, मेरा चाचा इमरान भी ये इल्जाम नहीं लगा रहा, ये तो पनामा पेपर्स कह रही है। ये छोटा मोटा स्कैंडल नहीं, दुनिया का सबसे बड़ा करप्शन स्कैंडल है।
ब्रेक के बाद खुश आमदी कहते हैं एजाज चौधरी साहब, आज चचा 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 की बड़ी सदाएं डहरगी में सुनाई दी हैं और बिलावल ने जिस तरह से इमरान खान साहब को तनकीद का निशाना बनाया, उन्होंने कहा कि आप माइनस वन की बात करेंगे तो फिर हम भी करेंगे और फिर आप पीटीआई का जो सरबरा होंगे वो शेख रशीद होंगे। बहुत शुक्रिया असद भाई। पहली बात तो यह है कि पीपल्स पार्टी इस वक्त खुद बहुत बड़े फिक्री बहरान का शिकार है। उन्हें समझ नहीं आ रही कि वो अपनी सियासत को किस नहज के ऊपर लेकर जाएं। उसकी दो बुनियादी वजह हैं, एक तो ये कि सारी दुनिया को पता है कि अगर नवाज शरीफ का एहतसाब हो गया तो उसके बाद किसकी बारी आने वाली है। ठीक, खुद नवाज शरीफ साहब क्या क्या कहते रहे हैं उनके बारे में और कौन सी चीज़ें रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद हैं, एक बात। दूसरा उनका मसला ये है कि यानी वो लीडर जो पंजाब के अंदर रहते हैं और वो लीडर जो सिंध स्पेसिफिक हैं, उन दोनों की सोच में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। यानी चौधरी एतजाज हसन वो उस यानी बात को भूले नहीं होंगे जब उन्होंने कहा था अगर तहरीक इंसाफ के लोगों को गिरफ्तार किया गया, अगर उनके ऊपर तशद्दुद किया गया तो फिर पीपल्स पार्टी मैदान में आएगी। कायरा साहब ने भी यही फरमाया था कि भाई ये इनका हक है एहतजाज करना, हम लॉकडाउन की बात नहीं करते लेकिन बाकी इनका एहतजाज हक करना। लेकिन उसके बाद ना कायरा साहब ना चौधरी एतजाज हसन साहब, ये है असल में पीपल्स पार्टी का तीसरा मसला। जो स्पीच राइटर है ना बिलावल के, देखिए मैं यानी वो इसे अजराए तफन्नुन समझ लें कि कोई अंकल कह दे या चचा कह दे, मेरा ख्याल है कि उनके स्पीच राइटर्स को चाहिए कि उसको जब वो पोर्ट्रे करते हैं चेयरमैन तो ही मस्ट स्पीक लाइक अ चेयरमैन। ठीक है ना, ये रिश्ते गिनवाना जो है ये बिल्कुल सियासत का हिस्सा नहीं है। ठीक है, गंडापुर साहब बैठे हैं, ये और मैं मुत्तफिक हैं, ये कजन वगैरह कोई चीज नहीं होती, ये हमारी वो शायद बीबी की लेगेसी को अभी वो जो कुछ जो लेगेसी भी है, सबकी लेगेसीज होती हैं, सिर्फ उन्हीं की नहीं है, सबकी होती हैं। इसलिए उनका इसके ऊपर भी मेरा एक बड़ा वैलिड सा, अगर वो समझ जाए तो आपकी तजवीज है ये पीपल्स पार्टी। और एक और बात मैं आपसे जी उनसे, कल तक बिलावल साहब को ये नहीं याद था कि वो भी इलेक्शन कमीशन में गए हुए हैं, वो भी अदालत में गए हुए हैं, आज उन्हें याद आ गया कि वो गए हुए हैं। कल उन्होंने ये कहा कि 2018 इलेक्शन के अंदर एहतसाब होगा, शहरी रहमान साहिबा ने भी यही कल बात की। तो इसका मतलब है कि उनके अंदर अभी यकसुई नहीं पाई जाती, उन्हें अंदाजा नहीं हो रहा कि इमरान खान ने क्या ब्रेक थ्रू कर दिया। देखिये मैं आपको एक बात बताता हूँ कि इस मुल्क के अहल दानिश को मुतमिन करने के लिए एक काम पहले भी हमने किया कि जो सोलो फ्लाइट नहीं होनी चाहिए, सारी ऑपोजिशन को साथ लिया, टीओआर बनाए, फिर उन्होंने हमें पीछे खींचना शुरू कर दिया ताकि बस ये चुप हो जाए और खत्म हो जाए। ये सिर्फ तहरीक इंसाफ है जिसने पैनामा पेपर्स को जिंदा रखा, ये पाकिस्तान में नहीं बैन अल-अक़वामी तौर पर भी दुनिया के अंदर इस बात की बात गज सुनी जा सकती है। चुनाचे मैं ये कहता हूं कि आप जब तक इस नुकते के ऊपर नहीं आ जाएंगे कि किसी ताकतवर का हुक्मरान का दर हकीकत एहतसाब हो, ठीक, ये ऐसा रोलिंग वॉल होगा इसके बाद कोई बच नहीं पाएगा। ठीक है, बिल्कुल, हमारा गंडापुर साहब व्यूअर इस वक्त सोच रहा होगा कि इस पर मौकफ जो है वो पीएमएलएन का भी आना चाहिए और पीपल्स पार्टी का भी। क्यूम सोमरो साहब हमारे साथ, उन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया, मैं खुश आमदीद कहता हूँ क्यूम सोमरो साहब आपको। ये बिलावल साहब ने जो बातें की हैं इस पर अब पीटीआई का रद्दअमल ये है, एजाज चौधरी साहब ये कह रहे हैं एक तो ये अंकल कहना या उनके स्पीच राइटर को उन्होंने तजवीज़ दी है कि आपके वो अगर चेयरमैन हैं तो फिर चेयरमैन जैसी जबान इस्तेमाल करें, वो छोटे बच्चे की तौर पे अपने आप को पोर्ट्रे ना करें। आपने पीटीआई को तनकीद का निशाना बनाया सिर्फ एक वजह से कि उन्होंने माइनस वन की बात की थी या वजह कुछ और भी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं समझ रहा हूँ कि आज चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो एक जामिया तकरीर की है और जो मुल्क के हवाले से पॉलिसी दी है, मैं तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को बशमूल हुकूमत में शामिल पीएमएलएन को भी और पीटीआई को और बाकी तमाम फोर्सेस को यह कह रहा हूँ कि आज चेयरमैन साहब की तकरीर पे जो है संजीदगी से गौर करें और उनकी बातों पे जो है आप देखें कि वो मुल्क की बेहतरी के लिए क्या वो प्रोग्राम दे रहा है। बाकी हमने इतना टाइम जाया किया है आपस के जाती झगड़ों में, तो हमें निकलना चाहिए, मुल्की मफाद के लिए काम करना चाहिए। और उन्होंने दावत भी दी एक तरफ से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस जामिया प्रोग्राम के तहत तमाम दोस्तों को जो है हम दावत। सोमर साहब क्या वजह है, क्या वजह है कि आप सुप्रीम कोर्ट में फरीक बनने को तैयार नहीं है?
देखिए पहले सुप्रीम कोर्ट में जो पार्टी अभी अपने टी ओ आर उन्होंने जमा कराई है वो भी तो उस पर तो सुप्रीम कोर्ट ने टेकअप कर लिया है, तो वो भी देखा जाएगा इंशाल्लाह थोड़े दिनों में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और उस पर भी जो हमें यकीन है कि सुप्रीम कोर्ट एक बहुत बड़ा इदारा है और पाकिस्तान से पाकिस्तान की सबसे बड़ी आला अदालत है, तो हमें तो कोर्टों आप पनामा का एहतसाब चाहते हैं ना। आप बिलावल साहब ने आज कहा कि इस पर हुकूमत को जवाब देना चाहिए। अब इसका मामला चूंकि अदालत में चला गया है तो अदालत में फरीक बनने में क्या हर्ज है, क्या रिलेक्टेंस क्या है पीपल्स पार्टी के? नहीं कोई रिलेक्टिव नहीं है, हम तो पनामा के हवाले से सबसे ज्यादा मोसर कुवत असेंबली के अंदर पार्लियामेंट के अंदर, बाहर सिर्फ पीपल्स पार्टी रही है, बाकी पार्टियों ने तो सिर्फ एक स्कोर किया है वो जिस तरह करते हैं कि अपनी सियासी दुकानदारी चमकाइए, लेकिन हकीकत तो ये है कि पनामा के हवाले से पीपल्स पार्टी का सबसे ज्यादा क्लियर। और सिर्फ ये देखें हमारा मौकफ के पीछे ये नहीं था कि हम कोई अफरा तफरी, जैसे आज बिलावल भुट्टो साहब ने एक ऐसा जुमला कहा है, अगर यही जुमला अगर पीटीआई के दोस्त और बाकी भी समझ जाएं तो मैं समझ रहा हूं कि पाकिस्तान सर मसला ये ना कि ये जुमले सिर्फ बातों की हद तक या तकरीरों की हद तक हो रहे हैं, किसी फोरम पर लेकर नहीं आ रहे आप। मैं वो जुमला बता दूं कि चेयरमैन साहब ने ये कहा कि देखें पाकिस्तान की तरक्की के लिए रास्ते बंद नहीं किए जाते लेकिन क्यादत रास्ते पैदा करती है। अब ये एक इतना खूबसूरत जुमला है, अगर इनको ये समझ में आए, बल्कि इनको इसलिए समझ में नहीं आती, ये तो हड़ा दूड़ी की सियासत करते हैं और जब फिर तकलीफ आती है तो वर्कर जब पिटते हैं तो फिर ये कयूम सोमरा साहब साथ रहेगा। गंडापुर साहब सर साथ रहेगा, मैं जरा कुछ और सवाल भी कयूम सोमरा साहब आपसे करना चाहूंगा। गंडापुर साहब आपने पाकिस्तान अवामी तहरीक ने फैसला कर लिया है कि वो फरीक बनेगी, बहुत देर से ख्याल नहीं आया आपको? नहीं दरअसल पिछले 10 दिन से हमारे वकील जो हैं डेंगू बुखार में शामिल है। दूसरा जो मेरी अर्ज सुने ना, हम तो गरीब पार्टी हैं, हम तो बड़े गरीब लोग हैं, आपने देखा है ये वही पार्टी है कि धरने में हम लोगों के पास ना तो बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं और ना ही हमारे पास कोई महलात हैं। मैं हमेशा आपने मुझे देखा है, कभी मुझे बड़ी गाड़ी में ज़िंदगी में दिखा दें कि मैं बैठा हूँ या मेरे साथ एक ड्राइवर और एक गार्ड के अलावा कोई गाड़ियों से पार्टी थोड़ी बनती नहीं है। गाड़ियों पार्टी की बात नहीं है, बात यह है कि वी डोंट हैव मनी टू स्पेंड ऑन फैंसी लॉयर्स एंड दैट इज अ फैक्ट। मैं जो बात कह रहा हूं, जो पॉइंट्स हम इलेक्शन कमीशन में लेके आए हैं और मैं बड़े वसूख से जो बात करने लगा हूं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अगले 17 महीने हमारी रेफरेंसेस पे कोई फैसला नहीं करेगी। अच्छा ना पीटीआई की रेफरेंस वो क्या आप मौकिफ लेकर आए हैं? वो मौकिफ हम तो ये बड़ा क्लियर मौकिफ लेकर आए हैं, इंडियन सुप्रीम कोर्ट में एक जजमेंट आई है और उस जजमेंट में ये कहा गया है कि एक हायर ऑफिसर्स ऑफ द लैंड जो हैं उनको अगर कोई आदमी होल्ड कर रहा है और वो एक हैनियस क्राइम में इन्वॉल्व है तो टिल द टाइम दैट इन्वेस्टिगेशन इज ongoing proprietary demands that he should be removed from that office. ये बात तो इमरान खान 2 साल से 3 साल से कर रहे हैं, आपने कौन सी नई बात की? नहीं ये इनकी पेटिशन का हिस्सा ये नहीं है क्योंकि हैनियस क्राइम करप्शन इज नॉट अ हैनियस क्राइम, मर्डर इज अ हैनियस क्राइम, दहशतगर्दी इज अ हैनियस क्राइम। जो 2 दफे हमने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पे और चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब पे लगाए हैं वो 780A भी है दहशतगर्दी और 302 कत्ल भी है। ठीक हमारा ये मौकफ है और बाय द वे ये तो जो कल बदमजगी हुई वो अपनी जगह है, मैं तो पीटीआई के क्या कहते हैं दोस्त के हैसियत से उधर वो पिटिशन सुनने गया था, मैं तो हमारी तो अभी पिटिशन अपनी दाखिल ही नहीं हुई। तो बात ये है कि जो तहरीक एहतसाब है और तहरीक किसास ये 2 पैरेलल चल रही हैं और इंशाल्लाह ताला दो बातें मैं आपको बताता चलूं। सर एक ब्रेक लेनी है मुझे। मैं बस ये आखिरी जुमला है, जो कुछ भी तहरीक एहतसाब से अगर ये निकल भी जाएं तो किसास से ये कभी नहीं, इन्होंने पूरी कोशिश कर लिया हमारे वर्कर्स को खरीदने। चलें बिल्कुल ठीक है, आपको बड़ा कॉन्फिडेंस है लेकिन सवाल एक मेरे पास फिर ये है, मुझे जाना है कि ताहिरुल कादरी साहब 1-1.5 महीना पहले जब गए थे तो कहकर गए थे कि मैं तहरीक कसास और इन कत्लों का मामला जो है वो आलमी फोरम्स पर उठाने के लिए जा रहा हूं, लेकिन इस दौरान में किसी भी फोरम पर उन्होंने इस मामले को नहीं उठाया, तो क्या सिर्फ फेस सेविंग के लिए कहकर चले गए थे? एक मुख्तसर ब्रेक सर मैं इसका जवाब फिर ले लीजिएगा, इसका फिर जवाब ले लीजिएगा।
ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। आप इस प्रोग्राम में पीएमएलएन का मौकफ जो है वो उसको एक मिसिंग एलिमेंट के तौर पर देख रहे होंगे, लेकिन मैं आपको ये बताता चलूं कि राणा सनाउल्ला साहब ने हमसे कमिटमेंट कर रखी थी, डीएसएनजी हमारी जो है वो उनके घर पर लगी हुई है, लेकिन राणा सनाउल्ला साहब कहीं बाहर निकले हुए थे, अभी तक वहाँ पर पहुँच नहीं सके। हम इंतज़ार कर रहे हैं कि राणा साहब पहुँच जाएँ तो इन तमाम चीज़ों का जवाब वो दे दें, वरना हम कोशिश करते हैं कि फिर पीएमएलएन से कोई और साहब हमें अपना मौकफ दें, क्योंकि बहुत सारी बातें जो यहाँ पर डिस्कस हो रही हैं उसका जवाब बहरहाल हुकूमत को ही देना है। मैं एजाज चौधरी साहब जरा सर मैं आपने जो जवाब देना मैं आपके वापस आता हूँ, लेकिन एजाज चौधरी साहब इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि दस्तावेजात में तब्दीली हो रही है, एफआईआर के दस्तावेजात चेंज की जा रही है, नैब का रिकॉर्ड चेंज किया जा रहा है, कोई सबूत है पीटीआई के पास या फिर एक दफा फिर हवाई? पहली बात तो ये कि आप जरा मुकम्मल बात कर लें, ये कोर्ट में खड़े होके आपके एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं असद करल साहब, ये बात उन्होंने की और उन्होंने ये कहा कि अदारों को झूठ बोलने पे मजबूर किया जा रहा है। अच्छा, जो हम समझते हैं बिल्कुल ऐसे वाज़े तौर पे, यानी 17 जून 2016 को हमने जाके इलेक्शन कमीशन को कहा कि नवाज शरीफ ने जो कागज़ जमा कराए थे उसकी कॉपी अटैच दे दें, ठीक है, 2013 वाले, ठीक, उसके अंदर लिखा हुआ है कि मरियम नवाज डिपेंडेंट है, ठीक। अच्छा, उसके बाद एक कागज़ और बीच में आ गया है जिसके ऊपर यानी आर ओ के दस्तखत हैं, उसका नाम गायब है, लिखा हुआ है 2 adults डिपेंडेंट हैं। अच्छा, ठीक है, अब आप मुझे बताइए इसको क्या दुनिया में कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, तो कहते हैं क्या कहते हैं, इत्तलात हैं आपकी इन्वेस्टिगेशन, मेरे पास ये डॉक्यूमेंट्स पुराने डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं मेरे पास जिसमें मरियम नवाज डिपेंडेंट हैं। आप मुझे बताइए ना, हमने घर से तो नहीं ना इलेक्शन कमीशन से जब कागज लिया तो वो अटेस्टेड कागज है ना, इलेक्शन कमीशन का रिकॉर्ड है, तो ये हमारे पास कैसे आ सकता है? तो अगर तजाद आप साबित करने में कामयाब हो जाए अदालत में तो आप तो ये तो वज़ीर-ए-आज़म साहब को नाहिल करा सकते हैं। मैं आपसे अदालत ने करना ना, हमने तो नहीं करना ना, फैसला उन्होंने करना है। उन्होंने उस दिन वकील को ये कहा कि आप लिखवा के ले आए मरियम साहिबा से कि वो डिपेंडेंट नहीं है और उनके नाम पे कोई जायदाद नहीं है। उन्होंने कहा जी अच्छा, अभी तक मेरा रابطہ, यानी 7 महीने गुजरने के बाद इससे ज्यादा डिलेइंग टैक्टिक्स और क्या होंगे? हाथ सीने पे मार मार के अब्बा जान मोहतरम कह रहे हैं कि जनाब मैं तैयार हूँ एहतसाब के लिए, कह रहे हैं ना, 2 तकारीर कौम से खिताब को की और कहा कि जी हम एहतसाब के लिए तैयार है, किधर है तैयार बताए ना, तीनों ना बेटी के ना दोनों बेटों का, पीर तक शायद जवाब करवा दें, जवाब पीर तक तो फिर वक्त लिया ना, 4 दिन ये बुनियादी बात है कि जो असल में यानी समझने की है कि ये डिलेइंग टैक्सेस जो हैं क्यों। दूसरी बात मैं आपको देखा, एक तरह अटॉर्नी जनरल यानी ये कह रहे हैं ना क्राइम है ना, तो जी अटॉर्नी जनरल का क्या काम है कि वहां जाके खड़ा होकर कहे कि जी मैं बात करना चाहता हूँ, ये मेंटेनेबल है, काबिले समाअत है या नहीं है? वो तो अदालत ने निमटा दिया ना, उन्होंने कहा जी काबिले समाअत है ना, नहीं ये मेरा सवाल है, अटॉर्नी जनरल इसलिए है कि वजीर आजम को वो आगे डिफेंड करिए, ये पाकिस्तान के अटॉर्नी जनरल का काम रह गया कि जो इल्जाम हैं उनके ऊपर पैनामा पेपर्स के अंदर और इल्जाम नहीं है, बिल्कुल ओपन एंड शट केस है, सामने नजर आ रहा है जो कुछ। मैं आपको बताता हूँ, आपने वो सारी बातें सुनी होगी जो हुसैन नवाज ने कही, हसन नवाज ने कही, मरियम साहिबा ने, सारी बातों में तजादात हैं, सब बातों में तजादात हैं। अगर यही फॉरेंसिक एविडेंस हो तो मेरा ख्याल है क्या जजों को किस और जरूरत है एविडेंस की, ठीक है ना, इसलिए मैं समझता हूँ कि सारा इस वक्त फोकस जो है वो अदालत उज़्मा पे चला गया है और हमने ये हौसला किया है कि ठीक है एक दफा अदालत वाला रास्ता भी देखा जाना चाहिए। ठीक है, कयूम सोमर साहब अदालत पर जाहिर है एतमाद कर रही हैं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज और एजाज चौधरी साहब भी कह रहे हैं अदालत वाला रास्ता देखा जाना चाहिए, मतलब ये कि इमरान खान साहब ने भी बड़ा अपनी होप्स का इजहार किया है कि ये चंद हफ्ते में शायद जो है केस का फैसला आ जाए, ये निमट जाए, पीपल्स पार्टी को क्या होप्स हैं इस केस से जो अदालत में मामला है पनामा के हवाले से? देखें, पीपल्स पार्टी समझ रही है कि अब ये मामला अपने मंतक के अंजाम को जरूर जाएगा, अब ये मामला रुकने वाला नहीं है और ये माजी की जो कमीशन बनती थी और फिर उसके बाद डिसीशन आज तक डिस्क्लोज नहीं होते थे, अनफोल्ड नहीं होते थे, अब ये इस मरतबा ये नहीं होगा क्योंकि पनामा लीक के हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब की करप्शन वाली पोजिशन बहुत जो है बेनकाब हो चुकी है, अब वो इखलाकी तौर पर बहुत कमजोर विकेट पे हैं, अब उनमें वो सख्त और हिम्मत नहीं है कि वो सारी चीज़ों को डिफेंड करें। मैं जैसे अभी बिलावल साहब की तकरीर का वो हवाला दे रहा था कि चेयरमैन साहब ने ये भी कहा
कि 2014 में हमने जमहूरियत को बचाने के लिए प्राइम मिनिस्टर का साथ दिया और अब जमहूरियत बचाने के लिए प्राइम मिनिस्टर को घर भेजना चाहते हैं, तो ये एक तरीकेकार है अदालत का। अगर ये 27 दिसंबर तक अदालत से भी कोई फैसले नहीं आए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने 4 मुतालबात किए, आज चेयरमैन साहब ने दोबारा पूरे मजमू में और पूरी भरपूर ताइद के साथ दोबारा पेश किए और हुकूमत को वाजे और दो टोक अल्फाज में अपना मौकफ पेश किया कि अगर 4 मुतालबात की तरफ गवर्नमेंट तवज्जो नहीं देगी और हमारे मुतालबात नहीं माने जाएंगे तो यकीनन फिर 27 दिसंबर को ऐसा कुछ होगा जो प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब या उसकी गवर्नमेंट के तस्वर से बाहर है। तो ये इजाज़ चौधरी साहब आपसे कोई सवाल करना चाह रहे हैं मोहतरम सुमरो साहब, मैं एक बात पूछना चाहता हूँ। 3 अप्रैल को एक इंकशाफ होता है जो ना आपने किया है ना मैंने किया है। हम तो बता दें सर, एजाज चौधरी साहब पाकिस्तान तरीके इंसाफ के नाम एजाज चौधरी साहब, मेरे मोटर में हुक्म करें सर, इजाजत है जी सर। सर प्लीज प्लीज मैं देखिए सुमरो साहब, आप और मैं 3 अप्रैल को ये खबर पढ़ते हैं कि दुनिया के 25 वाले के 125 जर्नलिस्ट ने एक साल तहकीक करने के बाद ये एक चीज सामने लेकर आए, ना पाकिस्तान के अंदर अपोजिशन लेके आई ना कोई खबर रसान एजेंसी लेकर आई। ठीक है, हमने कोशिश और जद्दोजहद शुरू की और आपके साथ मिलके की, टीओआर पूरे बनाने की कोशिश की, फिर आपके साथ मिलके हमने सेनेट में 7 हमारे सेनेटर हैं एतजाज हसन साहब के बिल के ऊपर दस्तखत किए और उसको थ्रू कराया वहाँ से। मुझे आज कोई एक रीज़न बता दें आप कि 27 दिसंबर तक मैंने इन लोगों को वक्त देने का क्या आपके पास जवाब है, क्यों आप, जबकि मैं आपको याद दिला देता हूं 3 सितंबर को लाहौर की रैली में जनाब खोसा साहब जो आपके सेक्रेटरी जनरल हैं उन्होंने ये फरमाया कि 16 तारीख को तहरीक पीपल्स पार्टी जो है वो भी सड़कों के ऊपर आ रही है, हम इससे पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। अब आप मुझे बताएं तो 16 की 18 हो गई और 18 के फिर आप वो कह रहे हैं जवाब क्या है 27 तक इंतजार करने का, जवाब दे रहा हूँ। अब मेरा जवाब सुने एजाज साहब, आप इंतहाई मोहतरम है और मैं जब अगर पीटीआई में से किसी को अगर रेस्पेक्ट दिल से और लाइक करता हूँ तो आपकी बातों में, क्योंकि आपकी बातों में वजन इसलिए होता है आप एक वर्कर है, आप ऊपर से जो है स्काई लैब की तरह बन करके नहीं आए पार्टी में, आप नीचे की सतह से गए हैं, तो बहरहाल मैं आपकी कदर कर रहा हूँ। देखिए मुझे ये बता दें कि हमने 6 महीने से मुसलसल मेहनत की इस पे और हमने मुतहद जो है टीओआर बनाए और पार्लियामेंट के अंदर कितनी मेहनत की, लेकिन फिर आप लोगों की क्यादत में, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ आपके कायद की तो जरूर बात करूंगा, कि उनको इतनी जल्दबाजी होती है हमेशा हर काम में कि वो कहते हैं कि जी बस जो भी हो क्रेडिट हो आज हो कल हो, लेकिन मैं सब चीजें आप कह रहे हैं जल्दबाजी है, वो कह रहे हैं कि ताखीर की वजह के जवाब क्या ताखीर की बात पूरी होने दो, आप पॉलिटिकल फोर्सेज है, हम पॉलिटिक्स में यकीन रखते हैं और हमें इस तरह की कोई जल्दबाजी से नतायज न पहले मिले, अगर हाँ जल्दबाजी के नतायज होते हैं तो फिर मुल्क के लिए और इदारों के लिए भी बसा औकात खतरे की जो है वो एक अलामत बन जाती है। ठीक है, तो अगर ये सारा मामला इतने 2 साल से 3 साल से मुसलसल हम, आप कह रहे हैं जल्दबाजी के नतीजे अच्छे नहीं होते, सही है जी के नाम सर, मैं माजत आपको रोक रहा हूँ, आप मजीद आ जाता हूँ सर, मैं कईयों समय सर वापस आता हूँ आपके पास, क्योंकि ब्रेक पर भी जाना है इसलिए मैं चाह रहा हूँ घंटापुर साहब का जवाब। इस पे कमेंट ये करूंगा कि जब 11 पार्टीज की मीटिंग बुलाई गई तो सारी 11 पार्टीज ने मुकम्मल ताईद की सेनेटर एतजाज अहसन के बनाए हुए जो टीओआर थे। यहाँ मैं एजाज चौधरी साहब से इत्तेफाक करूंगा कि जब 11 पार्टीज ने इत्तेफाक कर लिया और उसमें खुद वो बनाए ही सेनेटर एतजाज अहसन ने ड्राफ्ट किए थे, उसके बाद किस बात की डिले है? आपकी बात से मैं एग्री करता हूँ, अगर डिले है साहब एक मिनट, इस तरह समझ नहीं आ रही आपकी बात की, अगर एक मिनट मुकम्मल हो जाने दें बात तो फिर मैं आपकी बात, अगर डिले है तो उसमें वही रीजन आ जाता है कि वक्त रस्सी ढीली करते जाएं ताकि 18 तक पहुंचे, ये 17। लेकिन सर ये सवाल तो फिर आपके पास आपके लिए भी उठेगा ना कि जैसे पीपल्स पार्टी पीटीआई को सपोर्ट नहीं कर रही है, ऐसे आप भी तो नहीं कर रहे, आप भी तो चले गए अलग हो गए। ये इसमें जमीन और आसमान का फर्क है, सॉरी असदुल्ला, ऑन द फर्स्ट आई वाज इन, मेरे तो डिफरेंट चैनल्स पे है कि 2 तारीख को हम पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ खड़े होंगे, यकम को आई वाज इन इस्लामाबाद, सरवर चौधरी साहब सारी शाम है सरवर चौधरी साहब, तो आप हमको एक सही है बिल्कुल ठीक है, एक कश्ती में ना डाल, आप ये सवाल तो करें पॉलिटिक्स में सबको साथ लेकर के चलना पड़ता है, आप मुझे बता दें खान साहब के साथ इस वक्त कौन सी ताकत साथ खड़ी है, उससे क्या फर्क पड़ता है। चलें एक मुख्तसर ब्रेक ले लेते हैं।
ہیں, اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ ان کے ساتھ کوئی ہے یا نہیں ہے؟ ایک مختصر بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. قیوم سومرو صاحب کی باتیں, اجاز چوہی صاحب آپ سن رہے تھے, انہوں نے کہا کہ کون کھڑا ہے آپ کے ساتھ؟ چھ مہینے سے ان کا ایک شکوہ ہے, سولو فلائٹ والا, کون کھڑا ہے آپ کے ساتھ؟ دیکھیں, میں آپ سے عرض کرتا ہوں, میں ایک عام آدمی ہوں, مجھے آپ کسی سیاسی پارٹی کا کارکن نہ سمجھیں. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان قرضوں میں ڈوب رہا ہے اور دنیا کے کرپشن لیڈر کے اوپر ہم بہت ہی نیچے چلے گئے. کافی ہے نا اس بات کو سمجھنے کے لیے کہ کوئی بند باندھ دیا جائے اس ناسور کے خلاف, بس یہی کافی. یہی میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ آج اگر نہیں شروع ہوتا, 3 ماہ بعد شروع ہوتا ہے تو کتنا نقصان ہو چکا ہوگا. لیکن اصل بات جو میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں, میں چیلنج کر رہا ہوں شہباز شریف صاحب کو پہلے, کہ یہ کہتے ہیں نا میں نے کیا 22 ارب روپے کا 26 ارب روپے کا ہرجانہ کیا ہے جہانگیر ترین اور عمران خان کے اوپر. جناب شہباز شریف صاحب, بی بی سی کی سٹوری چھپی تھی, ان کے سارا کچھ اتار دیا تھا اس نے, کپڑے شپڑے, ٹھیک ہے نا, پہلے ان کے اوپر دائر کریں. پاکستان کے عدالتی نظام کا پتہ ہے نا, اس کے بعد یہ چیلنج کریں, یہ جو آئی سی آئی جے کے ڈاکومنٹس ہیں اس کی اتھینٹیسٹی کو چیلنج کریں گے. اور میں تیسری بات آپ سے کہتا ہوں, اس کا جواب مجھے چاہیے, آپ نے پرویز رشید کو کس وجہ سے ہٹایا ہے اور کیا وجہ بیان کی ہے؟ اگر کہا یہ اس کے ہٹانے کے بعد کہ جی ہم نے اسے سبک دوش یا استعفیٰ اس لیے لیا ہے کہ وہ تحقیقات پہ اثر انداز نہ ہو سکے. 7 ماہ سے پورا پاکستان نواز شریف کو کہہ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب آپ ہٹ جائیں, اپنی ہی کسی بھائی بہن کو وزیراعظم بنا لیں, آپ ہٹ جائیں, تحقیقات ہو لینے دیں. اس لیے ہماری دلیل جو ہے وہ پہلے دن سے لے کر آج تک درست ہے, کیونکہ خود اس دلیل پہ عمل کرنا پڑا ہے, ان کے پلے کچھ نہیں ہے. میں آپ سے عرض کروں, صرف مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا عدالتی نظام انصاف دے دے, بس غریب کو انصاف. یہ جو احتساب ہے نا, جو تھا کہ پیپلز پارٹی کو ساتھ ملا لیں تو زیادہ بہتر نہیں ہوگا؟ میں تو آوازیں دے رہا ہوں, دیکھیں نا جی, میں تو آوازیں دے رہا ہوں چودھری اعتزاز احسان صاحب کو, ایک شکوہ چھوٹا سا کہ ہمیں میرے بھائی ہیں, ہمیں ساتھ لے کر چلیں, یہ تو شکوہ چھوٹا سا. میرے بھائی ہم تیار ہیں, ہم ہر وقت تیار ہیں, لیکن جی ادھر یعنی پیچھے کو نہ کھینچیں. ہمارے 27 مل کے منا لیں گے, آج آ کے ہمارے ساتھ کھڑے ہوں. بڑی سخت ضرورت ہے کہ قوم کے درمیان اتحاد ہو اور وزیراعظم کو پتہ چلے کہ پوری قوم ایک طرف ہے, وہ چوری کے ساتھ نہیں کھڑی. جی میرا ٹیک یہ ہے, جو بات چودھری صاحب نے کی اسی بات کو لے کے چلیں, جس پرنسپل کے اوپر پرویز رشید صاحب کو ہٹایا گیا ہے کہ وہ اسنداز نہ ہو سکیں, اس پرنسپل کے اوپر دونوں مین پیناما لیکس میں اور ماڈل ٹاؤن کے کیس میں جتنے مجرم قاتل ہیں ان کو سٹیپ اسائیڈ کر لینا چاہیے. لیکن یہاں میں اس کے ساتھ کنیکٹڈ, وہ یہ بات اس لیے نہیں مانتے نا, وزیراعظم صاحب کا جواب یہ ہے کہ پناما میں میرا نام نہیں ہے, بچے میرے ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں, آپ ان بچوں سے. ماڈل ٹاؤن کی ایف آئی آر میں تو اس کا نام ہے نا, جب تک کورٹ سے کلیئر نہیں ہوتے نام ہے ان کا, 302 میں, 7 ATA میں نام ہے. باقر نجفی کی رپورٹ, ٹھیک ہے, باقر نجفی کی رپورٹ, وہ کہتے ہیں انگلی ہم پہ کریں, باقر نجفی کی رپورٹ نے دونوں ہاتھ کیے ہیں ان کی طرف. ایک بات آپ کو آج آن ریکارڈ بتاؤں, اور میں چاہوں گا کہ کسی وقت پرویز مشرف صاحب کو آپ لائن پہ لے لیں, یہ ایسے سیلفش لوگ ہیں. پرویز مشرف صاحب نے ایک آفر کی تھی کہ آپ کو اب بھی میں اقتدار دیتا ہوں, اپنے بھائی کو پرائم منسٹر بنا دیں. انہوں نے کہا یا میں پرائم منسٹر ہوں گا یا کوئی بھی پرائم منسٹر نہیں ہوگا. یہ پرویز مشرف صاحب کا نمبر میں آپ کو دے دیتا ہوں, اب بھی اگر آپ اس پروگرام میں کرنا چاہتے ہیں, نہیں تو کل آپ سے میں بات کرا دوں گا. یہ تو سعید مہدی صاحب جو پرنسپل سیکرٹری تھے انہوں نے بھی کہا تھا کہ وہ اس واقعے کے بعد. تو یہ ان کی اپنے خاندان سے محبت ہے, پاکستان سے تو جو محبت ہوگی وہ ہوگی, یہ کبھی بھی سٹیپ اسائیڈ نہیں کریں گے, کیونکہ دی ہول ایڈیفس ول کم ڈاؤن. ماڈل ٹاؤن میں اس وقت ہاف آف دی پولیس آفیسرز ہو آر ایکیوزڈ آر پریپیئرڈ ٹو ٹرن سٹیٹ وٹنس. وہ صرف اس ڈر سے نہیں ہو رہے کہ شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہی چیز پیناما پہ اپلائی کرتی ہے. جس دن فواد حسن فواد صاحب کو نکالا گیا, آپ دیکھیں کہ وہ بلبل کی طرح گائیں گے. اب ہوگا کیا سر؟
होगा, नतीजा क्या निकलेगा, मामला अदालत में अगर भी है, पीपल्स पार्टी लॉन्ग मार्च भी करने जा रही है। पाकिस्तान की तारीख में एक तारीखी किरदार प्ले करना है। मैं ये नहीं कहता कि अदालतें क्या करें, मैं ये कहता हूं कि अदालतों ने जो कुछ करना है कर दे। वैसे मैं कहता हूं कि मैंने आसमान के सितारों पर लिखा हुआ देखा है कि नवाज शरीफ के दिन खत्म हो गए। सर ये तो पिछले दो ढाई तीन साल से, ये तो दो ढाई तीन साल से हम सुन रहे हैं। हम नजूमी और तो नहीं है ना, शेख रशीद साहब भी इसी तरह की पेशगोईयां करते हैं कि आप गए कल। ये तो कल जफर अली कादरी साहब ने भी कहा था कि 30 अगस्त के बाद वज़ीर आज़म को मैं नहीं देखता। तारीख नहीं दे रहा ना जी, मैं तो अपना पॉलिटिकल तजिया दे रहा हूँ। आपके पास वक्त हो तो सुन लें, जो लोग पाक फौज के पीठ में छुरा घोंपे ठीक आज तक कोई जवाब ना दें उस बात का, और यानी स्केप गोट बनाए उसको, आपका क्या ख्याल है वो बच सकेंगे? बच ही नहीं सकेंगे। अब आप देखें कि नेटवर्क पे दूसरा नेटवर्क पकड़ा गया है, ये दूसरे नेटवर्क पे फिर वजीर आजम साहब टोटली खामोश हैं। और आज फिर तीसरी बात मैं करता चलूं कि अगर आपको याद हो जब डॉक्टर ताहिरुल कादरी वो वीजों की कॉपियां दिखा रहे थे तो रमजान शुगर मिल्स में उसी वक्त आग लग गई थी, तो उसके बाद उन्होंने चैलेंज किया कि हम पैट को अदालत में लेके जाएंगे, आज तक नहीं लेके गए। आज मैं फिर चैलेंज कर रहा हूं, हमें खुदारा अदालत में लेके जाइए, हमारे खिलाफ मुकदमा दर्ज कीजिए, हमें अदालत में ले जाइए ताकि हम वो सारे वीजे दिखा सकें और इनका वो चेहरा जो पाकिस्तान के खिलाफ एक्टिविटीज है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की वो बेनकाब। सही है, चले शकील अवान साहब हैं मेरे साथ, राणा सनाउल्ला साहब तो अभी तक नहीं पहुंचे, डीएसएनजी वहां पर लगी हुई है लेकिन न जाने राणा सनाउल्ला साहब क्यों नहीं पहुंच पाए। बहरहाल शकील अवान साहब जो बातें आपने सुनी है एक तो चाहूंगा रिस्पॉन्ड कर दें, और एक सवाल मेरा भी कि 7 माह से ये मामला चल रहा है, जवाब दाखिल कराने के लिए 7 दिन और मांगे जा रहे हैं, क्या वजह है कि जवाब अभी तक नहीं बन पा रहा हुकूमत से? पहली बात तो हमसे गुजारिश करूँ की राणा सनाउल्ला साहब जो है हम इकट्ठे थे, शादी थी मलिक परवेज एमएनए हमारे चाहिए लाहौर से उनकी बेटी की, तो इसलिए देर हो गई। चले सर वो तो सही है, मगर हमारे साथ तो हमारा प्रोग्राम में तो पीएमएलएन का मौकफ है मिसिंग आ गया ना, क्योंकि कमिटमेंट थी उनकी हमारी डीएसएनजी वहां उनके घर पे लगी। आप मुझे पहले मुझे कॉल करते। दूसरी गुजारिश है जी, आपने कहा कि 7 माह गुजर गए या 50 माह गुजर गए, अगर मंडे को देना जवाब तो अगर 2 दिन बाद जॉब चला गया या 2 दिन का टाइम मांग लिया तो ये तो अदालत कह रही है ना कि भाई आपको कितना टाइम और क्यों चाहिए। मैं गुजारिश से करूँ ना, ये तो मंडे को जॉब चला जाएगा और उसके बाद जिन्होंने किए थे ना एतराज, जिस भी गंडापुर सब लगे हुए थे बड़ी जनाब पाकिस्तानियत के लेक्चर दे रहे थे, और मैं सबसे पहले आपसे गुजारिश करूँ जो पाकिस्तान के लेक्चर देते ना पाकिस्तानियत मोहब्बत जागती जिनकी पाकिस्तान से, इन्हें के अपने कायद से फरमाए कनेडा की नेशनलिटी छोड़ के आ जाए पाकिस्तान, पाकिस्तान की कौम उनकी बड़ी मुंतजर है, और ये अपनी अयाशियां छोड़ दी। आप अपनी बात कर रहे हैं, मैं क्या बात कर रहा है? हसन नवाज और हुसैन नवाज से नेशनलिटी वापस ले लेना, ये बातें किस मुंह से करता है? इसका अंदाज गुफ्तगू क्या है? ये वो गुल्लू भट्ट है, बदमाश है, ये वो एटीट्यूड है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का। लेकिन हम तो ये बात नहीं कर रहे ना, मैं ताहिरुल कादरी साहब की तो आपसे बात नहीं कर रहा, मैं तो आपसे आपकी बात कर रहा हूँ कि जनाब ये जवाब दाखिल कराने में डिलेइंग टैक्टिक्स क्यों इस्तेमाल किए जा रहे हैं? इनके पास और कोई जवाब नहीं है सिवाय इसके कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी बाहर है। आप ये मुझे बताएं कि मंडे को जब जवाब आज चैप्टर सदर साहब कल किस किस का जवाब दिया, ये ना जवाब मंडे को वो जवाब भी चले जाएंगे तो कौन सी इसमें इतनी बड़ा पहले आपने तूफान खड़ा किया कि जी गले क्यों मिल रहा जी। एजाज चौधरी साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? मैं ये पूछना चाहता हूं कि पिछले 7 दिन के अंदर 47 करोड़ रुपए के इश्तहारात आपने मीडिया पे क्यों चलाए हैं और क्यों गरीब कौम का पैसा इस तरह जाया कर दुनिया की किसी जमहूरियत में आपको मुकदमा कर रहे चलाए ब्रिटेन में फ्रांस में जवाब सुनने का हौसला रखे ना ही दिखा दे जी जी शकील अवान साहब आप जवाब सुनने का हौसला भी रखे एंकर पर्सन साहब आप मेहरबानी करें जो टेलीफोन पे हो ना उसको मौका दें जी जी मौका ले लो भाई जान राणा सिंह भाग गए अब मैं फोन पे हूँ ना जी जी पहली बात यह है कि जांच जो सर बड़े फोन पे करोड़ सी अच्छा सर जांच फोन पे है जांच जो सर से पूछे इस कौम को 3.5 साल में जो अरबों रुपए का नुकसान इमरान खान ने और आपने मिलकर बचाया ना जो इस कौम का पहिया जाम हर चौथे दिन आप 4 लोग ले जब पहले ये बताएं तरक्की हो रही है ये पहिया जाम हो रहा है सुप्रीम कोर्ट का गेट किसने तोड़ा था बंदा आपसे इकट्ठा नहीं हुआ आसिफ
آپ یہ تو دیکھیں, یہ تو جاتی ہے نا کہ ایک طرف آپ شیلنگ کر رہے ہیں, لوگوں کو آنے نہ دیں, کنٹینرز لگا کے جام کر دیں, پھر آپ کے بندے نہیں آئے, مطلب لاجک تو نہیں ہے. آپ کا 92 چینل جو ہے بڑا قابل احترام ہے, اگر کسی کو ٹیلی فون پہ آپ لیتے ہیں اس کو موقع بھی دینا بات کرنے کا. میں تو سوال کرنے کا تو لیکن تمیز سے بات کریں سر. سر تمیز آپ سے زیادہ مجھے تمیز آتی ہے. اچھا چلیں, آپ سے زیادہ مجھے تمیز ہی وہاں سے بات کی تقریر کر رہا ہے. اگر مجھے یار شکیل آواز صاحب آپ کو میں جانتا ہوں, چلیں میں بہت اچھی طرح میں 47 کروڑ کا حساب مانگتا ہوں. چلے میں جواب میں چاہتا کہ جواب آ جائے, لیکن یہاں تو ایک دوسرے کی ہسٹریاں بتانے نہیں, ہسٹریاں اس لیے بتا رہا ہوں, ہسٹری اس لیے بتا رہا ہوں کہ گلے ان کا پولیس افسر گلے مل رہا تھا. آپ کا بہت شکریہ اعجاز چوہدری صاحب, آپ کا بھی, شکیل اوان صاحب کا, یوم سومرو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, تمام مہمانوں کا شکریہ. رانا ثناء اللہ صاحب کی بہرحال کمی ہمیں محسوس ہوئی ہے, ڈی ایس این جی ان کے گھر پر لگی رہی, وہ شاید کسی شادی میں تھے, ابھی شکیل اوان صاحب بتا رہے ہیں اور وہ نہیں پہنچ پائے. بہرحال پی ایم این این کا اس پر تفصیلی موقف مزید آنے کی ضرورت ہے, کوشش کریں گے کل کے پروگرام میں آ جائے. مجھے اس پروگرام سے اجازت دیجیے.